चाकू कुंद हो जाए तो सब्जी भी हंसने लगती है। ओब्लिवियन का मैनुअल किचन नाइफ शार्पनर पुराने और डल नाइफ्स को फिर से शार्प बनाने का आसान तरीका है। इसका 3 स्टेज शार्पनिंग सिस्टम ब्लेड्स को रिपेयर, शार्पन और पॉलिश करता है, जिससे कटिंग पहले जैसी स्मूथ हो जाती है। नॉन स्लिप बेस और एर्गोनॉमिक हैंडल यूज के दौरान अच्छी सेफ्टी और ग्रिप देते हैं। कॉम्पैक्ट डिजाइन होने से इसे किचन में आसानी से रखा जा सकता है। बिल्ड क्वालिटी मजबूत है और स्टेनलेस स्टील कंस्ट्रक्शन लंबे समय तक चलने वाली लगती है। सबसे मजेदार बात, अब टमाटर काटते समय नाइफ नहीं, टमाटर खुद डर जाएगा। रेगुलर होम यूज के लिए यह काफी प्रैक्टिकल टूल है और एक्सपेंसिव शार्पनिंग सर्विसेज की जरूरत भी कम कर देता है। अगर किचन नाइफ्स को हमेशा रेडी रखना चाहते हैं तो ओब्लिवियन का यह नाइफ शार्पनर जरूर ट्राई करें।